साथियों, कामयाब होने के लिए जरूरी है योर वॉइस ऑफ हार्ट, दिल की आवाज़। दिक्कत, कठिनाई, डिप्रेशन, हर हाल में आपको लड़ने की ताकत देती है आपके दिल की आवाज़। लोग कहते रहते हैं वक्त खराब है, लेकिन जो दिल की सुनता है उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वक्त कैसा है। उसे बस काम करने से मतलब है। वो हर वक्त यही देखता है कि उसके पास कौन सी अपॉर्चुनिटी है, उसके पास क्या है ऐसा जिससे वो और बेहतर कर सके।